नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज हमारे पास ये छोटा एम्पलीफायर आया हुआ है और ये हमने लाइट से चलने वाला भी बनाया था पिछली बार, ठीक है। और इसमें समस्या आ गई है। समस्या क्या आई वो मैं आपको चेक करा देता हूं। देखिए, ये जो एम्पलीफायर है हमारा ऑन तो ये हो रहा है। देखिए, मैं सीरीज बोर्ड में मैंने इसका वायर लगाया और देखिए ये एम्पलीफायर हमारा ऑन तो हो रहा है मित्रों, बट इसमें ऑडियो नहीं आ रही है, यानी कि वॉल्यूम हमारी नहीं आ रही है। यदि वॉल्यूम आ जाए तो फिर दिक्कत दूर हो जाए। और एक ये भी ब्लूटूथ की जो लाइट है ये भी ब्लिंक करती है, ठीक है। आज हम इसी का ही फॉल्ट निकल लेंगे। यदि जो कोई नए मैकेनिक है जो इसका काम सीखना चाहते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स का, तो भाई खासकर वे लोग वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा, नहीं तो आप भाई कुछ ना कुछ मिस कर जाओगे और फिर कहोगे जी हमारे से काम नहीं आया, ठीक है। ये देखिए ब्लूटूथ की बत्ती भी ब्लिंक कर रही है। ये भी फॉल्ट हम जरूर आज आपको निकाल कर दिखाएंगे, ठीक है। तो जो आपको वीडियो यदि पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर यदि नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो सबसे पहले हम इसको ओपन कर लेते हैं, फिर ओपन करने के बाद हम चेक करते हैं क्या कमी यहां पर आ रही है। देखिए, हमने वायर हटाए लाइट वाले और ये हमने ओपन कर लिया है मित्रों। ये जैसे ही हमने ओपन करा तो देखिए इसमें अलग से एक कैपेसिटर लगा हुआ है और इसमें एक ये प्लेट लगी हुई है जो कि हमने ये भी खोल ली है, ठीक है मित्रों। और आईसी इसमें 4440 की हमारी लगी हुई है मित्रों, ठीक है। देखिए, हम सबसे पहले इसे आपको चेक करा देते हैं कि वाकई में ही ये बज रहा है कि नहीं बज रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसके जो ये वायर है स्पीकर वाले, हम पहले इस पर स्पीकर लगा लेते हैं और जब हम आपको चेक कराएंगे कि हमारा स्पीकर बज भी रहा है कि नहीं बज रहा। कस्टमर की शिकायत थी कि ये जी स्पीकर नहीं बजा पा रहा, ठीक है। चलो, तो मित्रों ये बॉक्स बनाया हुआ है जो कि स्पीकर बॉक्स बनाया हुआ है। देखिए, इसमें एक तो स्पीकर यहां पर लगा हुआ है और एक हमारा यहां पर लगा हुआ है। ये देसी जुगाड़ से ही बॉक्स बना रखा है, तो हम इसी को ही ज्वाइंट इस पर कर लेंगे। तो एम्पलीफायर ये रहा हमारा और हम देखिए स्पीकर के वायर यहां पर लगा लेते हैं, ठीक है मित्रों। वहां तक क्लियर हो गया। और अब हमें इसको लाइट में लगा देते हैं। तो देखिए एम्पलीफायर हमारा ऑन हुआ, बट दोस्तों नो साउंड, कोई साउंड हमारा नहीं आया बिल्कुल भी। मोड चेंज करके देख लेते हैं। तो देखिए जब भी हमारा साउंड नहीं आ रहा बिल्कुल भी, ठीक है। एक और मोड चेंज कर लेते हैं। तो देखिए पहली बात तो ब्लूटूथ ही बार बार बंद हुए जा रहा है, ठीक है। देखिए किस तरीके से कर रहा है। अब मित्रों सबसे अच्छा एक तरीका है हमारा कि हम इसकी सबसे पहले जब भी हमारा ऑडियो ना आए एम्पलीफायर में तो करना क्या होता है हमें। तो सबसे पहले करना एक ही काम होता है हमें, जो कि मैं आज आपको बताने वाला हूं। बहुत ही सोचने वाला तरीका है और बहुत ही अच्छा तरीका मैं आज आपको बता रहा हूं इसका। तो मित्रों आपको ये वाली उंगली यहां पर इस तरीके से या कोई भी एक उंगली इस तरीके से आपको आईसी पर टच करनी है। तो देखिए मित्रों, अगर यदि मैं बात करूं इसकी तो इसमें ऑडियो हमारी आ रही है, आपको आवाज आ रही होगी, ठीक है मित्रों। यानी कि हमारी जो ऑडियो है वो बिल्कुल ओके है, आईसी हमारी बिल्कुल ओके है। तो इसमें समस्या क्या है वो हम इसकी चेक कर लेते हैं। यदि हमारी आईसी भी ठीक है और हमारा सब कुछ ठीक है यहां पर, तो फिर समस्या कहां से आ रही है। देखिए ऑडियो पूरी बन रही है, ठीक है मित्रों। तो सबसे पहले आपको जब भी कोई ऐसी समस्या बन जाए तो आपको ब्लूटूथ कार्ड जो है ना, ये वाला ब्लूटूथ कार्ड, तो इसका सबसे पहले आपको जैक निकाल कर है ना ये सोल्ड कर लेना है सबसे पहले, तो ये वाला है, ठीक है। इससे क्या होगा, इसको जैक को काट दीजिए और ये सोल्ड कर दीजिए। तो इससे क्या होगा, आपकी ये जो ब्लूटूथ की जो बिलिंग चल रही थी ना, ये बिल्कुल भी नहीं चलेगी। ये ब्लूटूथ कार्ड की बिलिंग जो है वो बंद हो जाएगी, ठीक है। अच्छे से 5 वोल्ट जा रहे हैं या नहीं जा रहे ये आपको चेक कर लेना है। अगर इसको पहले काट कर टंके जोड़ लें ऐसे ही, ठीक है,
टंके लगाने के बाद यदि ये ब्लूटूथ कार्ड आपका सही चल गया तो फिर आगे की प्रक्रिया हम आपको चेक कराएंगे। ठीक है, आप देखिए मित्रों, मैंने यहां पर जैक सोल्डर कर लिया। ठीक है मित्रों, और आपको ये ध्यान रखना है कि देखिए आपको ऑडियो जो जहां पर चेक करनी है ना, वो आपकी यदि आईसी इधर से लगी हुई हो, देखिए ऐसे लगी हुई हो, ध्यान देना आप, यदि आपकी आईसी ऐसे लगी हुई है तो पिन नंबर 2 पर ऑडियो इन होती है। इसकी पिन नंबर 2 पर जैसे ही ऑडियो इन होती है, यहां पर एक रेजिस्टेंस लगी हुई होती है, कोई 4.7 के की होती है और कहीं कहीं पर 10 के की भी रेजिस्टेंस हो सकती है, और यहां से इसकी ऑडियो आउट होती है। ठीक है मित्रों, आपको यहां पर ऑडियो चेक करके ही ये सब काम करने हैं। ठीक है, अब हमने यहां पर तो सोल्ड कर लिया, अब हम चेक करते हैं अपने एम्पलीफायर को। तो सबसे पहले हम अपने एम्पलीफायर को टेस्ट करेंगे कि हमारा ब्लूटूथ कार्ड जो है वो ऑन हो गया या मित्रों नहीं हुआ सही तरीके से। देखिए मित्रों, अभी हमने यहां पर स्पीकर का वायर ये हटा रखा है। अब हम अपने एम्पलीफायर का जो प्लग है वो बोर्ड में लगा देते हैं, और देखिए एफएम मोड पर है हमारा एम्पलीफायर, और देखिए काफी अच्छे से ब्लूटूथ कार्ड हमारा चल रहा है। मैं मोड आपको चेंज करके दिखा देता हूं। देखिए मित्रों, काफी अच्छे से चल रहा है, बार बार बंद भी नहीं हो रहा है, नहीं तो हमारा ब्लूटूथ कार्ड काफी बार बंद हो चुका था। ठीक है, ये तो हमारी समस्या सोल्व हो गई। अब मित्रों हम लगा लेते हैं इस पर अपने स्पीकर के वायर। तो हम सबसे पहले स्पीकर के वायर इस पर जोड़ लेते हैं, फिर हम चेक करेंगे कि हमारा जो प्रॉब्लम थी वो सोल्व हुई कि नहीं हुई। देखिए ये हमारा ब्लूटूथ मोड पर है, और अब हम किसी भी फोन को कनेक्ट करके आपको साउंड चेक करा के दिखा देते हैं। मित्रों ब्लूटूथ तो हमारा कनेक्ट हो गया, अब हम चेक करते हैं कुछ भी साउंड इस पर बजा के। ठीक है, देखिए साउंड हम प्ले कर देते हैं और देखते हैं कितना अच्छा बजता है हमारा साउंड, बजता भी है कि नहीं बजता है मित्रों। तो मित्रों देखिए कोई ज्यादा बड़ी दिक्कत नहीं थी इसमें एम्पलीफायर में, और देखिए एम्पलीफायर हमारा बिल्कुल ओके चल गया। ठीक है, एम्पलीफायर छोटा जरूर है, दमदार है। यदि वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज भाई लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, और चैनल पर यदि आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और ये जरूर नोट कर लीजिएगा कि भाई उधर से पिन नंबर 2 पर ऑडियो इन होती है हमारी। ठीक है, जैसे कि हम चेक कर सकते हैं कि हमारी आईसी खराब है कि या सही है, बोर्ड में लगे हुए ही। ठीक है मित्रों, मिलता हूं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।